आंतरराज्य बेआईन कप सिरप रैकेट के काबू कला बलांगीर पुलिस 33 जन गिरफ पाखापाखि 13,000 कप सिरप बोतल जबत होइछि। जीरो टॉलरेंस नीति ने आगे बढ़ुछे बलांगीर पुलिस। बदमाश लोकों को साबाड़ करबार लगी पुलिस आड़ू करा जाउछे क्लीन क्रिमिनाल मिशन। एंता कि सरकारी जगह ने रहितिबार समानकर आड्डा के बुलडोजर लगेई करी माटी मिसे दउथिबार बेलके देशी विदेशी कुचिया मद बेपारी संगे बेआईन कप सिरप और निशा टैबलेट बेपारी को गिरफ करी जेल हाजत के पठाउछे पुलिस। बेआईन कप सिरप और निशा टैबलेट रो बेआईन कारबार लगी सहरे क्राइम बढ़ुथिबार कहा जाउथिबार बेलके एबे बलांगीर पुलिस के मिलीछे इदिगे गोटे बड़ सफलता। आंतरराज्य बेआईन कप सिरप रैकेट धरबार ने सफल होइछे बलांगीर पुलिस। इ मामला ने 33 जन बेआईन कप सिरप जोगाणकारी परिवहनकारी और विक्रेता को गिरफ करा जाइथिबार बेलके सेमानकर ठानु पाखापाखि 13,000 कप सिरप बोतल जबत करा जाइछे। इ बाबदे स्थानीय टाउन थाना ने हितबार प्रेस मीट ने एसपी नितिन कुशलकर सूचना दैछन। आज बलांगीर टाउन पुलिस स्टेशन रे गोटे केस काली रजिस्टर हेतिला एनडीपीएस एक्ट और आर्म्स एक्ट भितरे ता भितरे किछि लोकंक इन्वॉल्वमेंट थिला परे आमे भी समझते जानी थिलो कि बलांगीर शहर रे कोरेक्स र व्यापार होची बोली और ताका डिस्ट्रीब्यूटर अछंती। सेटा नहीं कि गोटे स्पेशल स्क्वाड फॉर्म करा हेतिला। स्पेशल स्क्वाड र टीम मेंबर आम सहित अछंती। गोटे मास मेहनत करिला परे एमाने काली जो केस हेतिला ता भितरे इमिडिएटली 8 लोकन को ऑन द स्पॉट एप्रीहेंड करा गला। तापरे जो तांको लीडिंग टू तांकर जो डिस्पोजिशन अच्छी ता भितरे से माने अन्य लोगों का ना कहले जो ये कप सिरप व्यापार रे इन्वॉल्व अछंती। एबे जाय टोटल 37 लोगों को हमें अरेस्ट करिछु जे मानक ऊपर आगरो भी कप सिरप र केस गुड़ाका अच्छी और समझते जानू छंती कि ये लोग कप सिरप व्यापार रे इन्वॉल्व अछंती। ए थर आमे जो कप सिरप सप्लाई करो छंती ओनली कुचिया नुहे तो ताक सप्लायर और तांका कंपनी ऊपर भी एक्शन नेइछु। पाखापाखि 2 करोड़ रुपीज रो आमे वैल्यू रो बैंक अकाउंट आमे फ्रीज करूछु। आज जो कंपनी ताको सप्लाई करू छंती तांका डायरेक्टर ऊपर आमे एक्शन करिबो आगामी दिन रे। ता सहित जो कंपनी मैन्युफैक्चर भी करूची ताको तारो भी इन्वेस्टिगेशन रे आमे आनिबो। ई इन्वेस्टिगेशन और भी कंटिन्यूअसली चलिबो। 12,900 बॉटल गोटे पिस्टल 4-5टा 4 व्हीलर गाड़ी एंड अन्य जिनसे मोबाइल एगुड़ा का जिनस जो ऑर्गेनाइज्ड क्राइम रैकेट पर यूज होतिला सेटा को आमे जब्त करिछु। ये गैंग रे नॉट ओनली बलांगीर बट कटक बरगढ़ साइड रे लोग भी अरेस्ट होइछंती। ता छाड़ी की अन्य किछि लोगों को अरेस्ट हेबार बहुत संभावना अछि। इन्वेस्टिगेशन चली कोलकाता रे गोटे डैफोडिल्स करी की ड्रग्स प्राइवेट लिमिटेड गोटे कंपनी अछि। से कंपनी रो लोक मेनली ओडिसा रे ई कोरेक्स सप्लाई करूछंती। से कंपनी रा हमें वर्तमान पाखापाखि 2 करोड़ रुपीज फ्रीज करिछु। फर्दर इन्वेस्टिगेशन रे तांकर ऑफिसर्स जो अछंती तांको इन्वॉल्वमेंट सेटा वेरीफाई करा जिवो और आईन अनुसार तांको ऊपर भी कार्यवाही करा जिवो। हमर क्लियर कट मेसेज अछि बलांगीर जिल्ला रे कंप्लीटली कप सिरप ऊपर हमें जीरो टॉलरेंस अपनाउछु। आगामी दिन रे भी हमें कंटिन्यूअसली ये मिशन चलाइबो और हमें पूरा चेष्टा करिबो कि कप सिरप रे प्रॉब्लम को सॉल्व करिबो। पुलिस आड़ू दिया जाइथिबार सूचना अनुसार आंतरराज्य बेआईन कप सिरप रैकेट के काबू करा जाइछे। पश्चिमबंग कोलकाता नु बेआईन कप सिरप कटक आसुथिबार बेलके सेठानु बलांगीर और सीमान थिबार जिल्ला मानकु सप्लाई हेउथिबार आर तार बेआईन हिसाबे बिक्री चलीथिला बोलिकरी अभियोग होउथिला। इ रैकेट के धरबार लगी बलांगीर एसपी नितिन कुशलकर निर्देश ने इंस्पेक्टर के प्रियंका राउतराय, इंस्पेक्टर श्रीकांत साहू, एसआई किरण कुमार जानी, एसआई राकेश बेहरा और साइबर सेल और डीवीएफ कॉन्स्टेबल रो गोटे टीम के नहीं करी गोटे स्वतंत्र टीम करा जाइथिला और मूल हेतिला तदंत। शेष के बलांगीर पुलिस के मिली छे सफलता। इ घटना ने 33 जन अभियुक्तों को गिरफ्त करा जाइथिबार बेलकी
गिरफ अभियुक्त मानक ठानु 12,960टा कप सिरप बोतल जार दाम पाखापाखि 35 लाख हेबा, गुटे देसी पिस्तल, गुटे महिंद्रा गाड़ी, 2टा महिंद्रा पिकअप भैन, गुटे टाटा एसी गाड़ी, गुटे यामा मोटरसाइकेल, गुटे हीरो ग्लैमर बाइक, 17टा मोबाइल फोन, नगद 7,500 टंकार संगे सुना गहना और अलगा सबु जिनिस जबत करा जाइथिबार कुहा जाइछे। बलांगीर नु देखुथिले सस्मिता साहुंकर रिपोर्ट।